अक्सर ट्रेन में सफर करते समय आपने देखा होगा कि किन्नर पैसे मांगने जरूर आते हैं। सोचने की बात ये है कि ये कानूनी है या गैर कानूनी, आइए जानते हैं। वैसे तो ट्रेन में चढ़कर ये रेलवे के नियमों का उल्लंघन करते हैं। पहला तो ये बिना टिकट लिए ट्रेन में घूमते हैं और दूसरा लोगों से बिना बात के पैसे मांगते हैं और इन्हें पैसे देने भी पड़ते हैं। जबकि ना तो ये लोग शारीरिक तौर पर विकलांग होते हैं, ना ही कुछ करके पैसे कमाते हैं। आपकी इस चीज को लेकर क्या राय है? क्या रेलवे को इनके ट्रेन में चढ़कर यात्रियों से पैसे मांगने पर रोक लगा देनी चाहिए? कमेंट करके जरूर बताएं।